कबड्डी की शुरुआत 4000 साल पहले प्राचीन भारत में हुई थी। नंबर 2, टाइपराइटर का आविष्कार 1860 के दशक में अमेरिका में हुआ था। नंबर 3, धरती के केंद्र का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस से भी ज्यादा है। नंबर 4, भारत में कुल 400 से भी ज्यादा नदियां हैं। नंबर 5, टमाटर, आलू और मिर्च भारत में सबसे पहले पुर्तगालियों द्वारा लाए गए थे। नंबर 6, 1961 में यूरी गागरिन अंतरिक्ष में जाने वाले पहले इंसान बने थे। नंबर 7, इजराइल में सड़क पर साइकिल चलाने के लिए भी लाइसेंस लेना पड़ता है। और अब एक सवाल आप लोगों के लिए, हाल ही में इजराइल ने किस देश के साथ युद्ध की घोषणा की है, ये आप मुझे कमेंट में बताओ।